हेलो गाइस। पहले आज इसे कफ और फीवर है। अगर आपके भी डॉग को कफ और फीवर की प्रॉब्लम है तो आज मैं ये लाया हूँ। ये बहुत ही अच्छी प्रोडक्ट है, सिरप है, कफ सिरप है और पूरा नेचुरल है, हर्बल प्रोडक्ट। इससे कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और इसका रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा है और 120 रुपये के करीब आ रहा है। अगर पपी है आपके पास तो 2.5 ml दिन में 2 बार देना है और बड़ा डॉग है जैसे कि ये तो आप 5-5 ml 2 बार दीजिए। बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है, ट्राई करके देखना, घर पे ज़रूर रखें। कॉफ सिरप, इट्स अ हर्बल प्रोडक्ट, पूरा आयुर्वेदिक है।